आज हम पढ़ेंगे एक साउंड वर्ड का नाम है THE। इसको टीही, टाही, टूही ऐसे नहीं पढ़ना, ठीक है? क्यों ना लेटर लिखा जाता है, पढ़ा नहीं जाता, साउंड पढ़ा। तो हम इसके दो साउंड आज सीखते हैं। एक साउंड का नाम है द और दूसरा साउंड का नाम है दी। पूरा खींचना नहीं, दी ऐसे नहीं, दी द दी, ठीक है? कब हम इसे दी पढ़ेंगे और कब हम इसे द पढ़ेंगे? एक ही वर्ड है पर साउंड कितने हैं? दो। एक दी है और एक द है। क्लियर हो गए? अभी हम सीखेंगे if the word THE comes before a word and the initial sound of that word is a vowel sound, we have to make the sound of THE as D. क्लियर हो गए? कोई वर्ड के पहले अगर THE आए और वो वर्ड का पहला साउंड, इनिशियल स्टार्टिंग साउंड, लेटर नहीं, साउंड। साउंड दो तरह का है, वावेल साउंड, कंसोनेंटल साउंड। वावेल साउंड कैसे करते हैं? माउथ का एक पार्ट दूसरे को हेल्प नहीं लेगा, नहीं छुएगा, तो वो वावेल साउंड हुआ। अगर वो टच किया, हेल्प लिया, तो कौन साउंड हुआ? कंसोनेंटल साउंड। तो अगर वावेल साउंड हो कोई वर्ड के स्टार्ट में, बिगिनिंग में, आरंभ में, प्रारंभ में, शुरू में, वावेल साउंड वर्ड का पहला साउंड, लेटर नहीं, तो THE उसके पहले क्या साउंड करेगा? दी। समझ में आया? और अगर कोई वर्ड का स्टार्टिंग साउंड कंसोनेंटल साउंड हो, लेटर नहीं, साउंड, तो उसके पहले THE का साउंड कभी दी नहीं होगा। क्या होगा? द। समझ में? एग्जाम्पल लिए हम, ऑरेंज, ORANGE, ये इसका स्पेलिंग है, पर साउंड क्या है? ORAINAJ, ऑरेंज, ORAINAJ, ऑरेंज। लिखा में लेटर औ, पहला लेटर, पर इसका साउंड औ नहीं, क्या हुआ? ओ। अब मुझे बताओ, ओ साउंड वावेल साउंड है या कंसोनेंटल? वावेल साउंड। कैसे समझा? ना ओ बोलते समय माउथ का एक पार्ट दूसरे को हेल्प नहीं लेता, एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन को टच नहीं करता, तो ये वावेल साउंड है। और साउंड किसी के शुरू में हो तो उसके पहले अगर THE लिखा जाए तो उसका साउंड दा नहीं, दी होगा। समझ में आ गया? क्लियर हो गए? सो कोई वर्ड का स्टार्ट में वावेल साउंड हो तो THE का साउंड दी हमेशा करना। समझ में आ गया? ये जरूरी बात है, तो याद रखना। कौनसी वर्ड रो आरंभ रे वावेल साउंड हुए, पाटी रो एक अंग अन्य को न छुए, निजे साउंड हुए, ओ ई एमती साउंड, ताले ता पूर्व रे THE वर्ड को दी पढ़िबा। जेमती हमें दी ऑरेंज पढ़िलो, ऑरेंज रो आरंभ रे औ लेटर अछि, पर यार साउंड और होची। अपना लेटर नुए साउंड को देखिबे, ओ साउंड टी वावेल साउंड थिबारो THE रो साउंड एठारे कोन हैला? दी। समझ में आ गया? अब नेक्स्ट को जाते हैं, कंसोनेंटल साउंड। बॉय, बॉय वर्ड का स्पेलिंग कैसा है? BOY, ठीक है? पर साउंड क्या है? ब ओय, ब ओय, ब ओय, बॉय। क्लियर हो गए? अब पहला साउंड बॉय का ब है, मुझे बताइए ब कौन सा साउंड है? वावेल ना कंसोनेंट? कैसे जाना? ब बोलते समय माउथ का
एक पार्ट दूसरे को छुआ मतलब लिया, ब दोनों लिप लगा, तो ये कभी वावेल साउंड नहीं हो सकता, ये कंसोनेंटल साउंड है। कोई वर्ड के शुरू में अगर माउथ का एक पार्ट दूसरे को छुआ, कंसोनेंटल साउंड हुआ, तो उसके पहले THE कभी भी नहीं पढ़ना। क्या पढ़ना? द। तो मैं अगर दी बॉय पढ़ा गलत हो जाएगा, द बॉय। क्यों हुआ? बॉय का पहला लेटर नहीं, पहला साउंड जो है वो कंसोनेंटल है, इसलिए यहाँ पे THE का साउंड द हुआ, दी नहीं। यदि कौनसी वर्ड प्रथम साउंड की आरंभ साउंड की कंसोनेंटल हुए, तमने कहिबा समय पार्टीर गोटे अन्यर साहाय्य निये, गोटे अन्य को छुए, ताले से कंसोनेंटल साउंड हैला। ता पूर्व रे यदि THE वर्ड आसे ताले तार साउंड सर्वदा द हबो, दी नुहे। आज हमें बोल से बुझिले वर्ड रो स्टार्ट रे वावेल साउंड हेले THE रो साउंड कोन हबो? दी। दी। वर्ड रो आरंभ रे कंसोनेंटल साउंड हेले THE रो साउंड कोन हबो? द। द। क्लियर है? बहुत बहुत धन्यवाद।